एक बिल की कॉपी है 2014 से लेकर 2021 तक के ये बिल हैं। 22,61,000 रुपया ये टैक्स पेयर का अपने इलाज पर खर्च कर चुके हैं। और कौन कौन से हॉस्पिटल में इन्होंने इलाज कराया? मैक्स हॉस्पिटल में, अपोलो हॉस्पिटल में। जैसे ही इनको खांसी होती है ये सीधा अपोलो भाग जाते हैं। जैसे ही उनको वायरल फीवर होता है ये सीधा अपोलो भाग जाते हैं, अपने मोहल्ला क्लिनिक नहीं जाते। वो अपने बच्चों को नहीं भेजते हैं, खुद का इलाज अपने सरकारी अस्पतालों में नहीं कराते हैं। अपनी धर्मपत्नी को उनकी धर्मपत्नी को विश्वास नहीं है कि